एक नए ग्रंथ धन्वंतरी से लिया हुआ एक रसायन जो आपके लिए सर्वोत्तम है। उस सर्वोत्तम का नाम पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि उसको कितने नामों से लिया जा सकता है और कितने नामों से भाप प्रकाशन निघंटु और धन्वंतरी जैसे आयुर्वेदिक ग्रंथों के अंदर उसका क्या क्या नाम दिया गया है। फिर मैं उस एक्चुअल का नाम बताऊंगा कि वो एक्चुअल में है क्या। तो सबसे पहले मैं उसका नाम बताता हूँ, अभया। पहला नाम अभया, मीन्स ये भय से रहित है। अगर आप उसका सेवन करते हैं तो भय रहित बनाती है। पथ्या, ये संस्कृत वर्ड से उस लेकिन मैंने हिंदी में रूपांतर करके आपको बता रहा हूँ। पथ्या हितकारी, कायस्था, शरीर को धारण करने वाली, मीन्स अगर हम इसका सेवन करते हैं तो शरीर को धारण कर देती है एक नए सिरे से। पूतना, पवित्र कहानी, शरीर को पवित्र जैसा कर देती है। अमृता, जैसा नाम अमृत जैसी है। हेमवती, हिमालय पे पाई जाती है। अवत्या, व्यथाओं का नाश करने वाली, मीन्स बीमारियों का नाश करने वाली। चेतकी, मीन्स चैतन्य कर देने वाली, शरीर को एकदम चैतन्य कर देने वाली। श्रेयसी, श्रेष्ठ, जैसा कि मैंने पहले शुरू में बताया कि अमृत तुल्य है, श्रेष्ठ है, श्रेयसी है और एक रसायन है तो श्रेष्ठ है। वयस्य, कल्याण करने वाली, ये संस्कृत के वर्ष हैं। विजयंता, रोगों से जीतने वाली, अगर कोई रोग लग गया है तो उससे जीतने वाली। और ये एंटी एजिंग, चिर यौवन, मीन्स नई कोशिकाओं को जन्म देने वाली, नए सेल्स बनाने वाली। अगर कहीं पे ऊतक टूट फूट गए हैं, मीन्स हमारी मसल्स का टूट फूट रही है, कहीं पेन है, तो उन सब के लिए ये हितकारी है। मीन्स एक अकेली चीज़ सबके ऊपर हितकारी है। इसका नाम बताऊंगा मैं, बट इससे पहले ये किन किन जगहों पे काम करती है। शायद हो सकता है कि नाम बताने के बाद में आप कहें कि ऐसा नहीं हो सकता, इसलिए पहले मैं किन किन बीमारियों पे ये काम करती है। वो जैसा मैंने बताया, जो हमारे सेल्स होते हैं उनकी टूट फूट के बाद में नए सेल्स बनाना। नेत्रों के लिए, मीन्स आँखों के लिए बहुत अच्छी है। शुरू में बताया त्रिदोष नाशक है, वायु, वात, पित्त, कफ तीनों का नाश करती है। शरीर को बलवान और पुष्ट करती है। श्वास के रोग, ब्रीथिंग सिस्टम पे ये अटैक करती है। प्रमेय, मीन्स हमारे ब्लड में शुगर का जाना, ग्लूकोज का जाना, जो बाद में डायबिटीज़ बनता है, प्रमेय बोलते हैं। तो मीन्स पहली स्टेज से ही प्रमेय को रोकती है। पाइल्स की शिकायत को ख़त्म करती है। इवन कुष्ठ रोग को ठीक करती है। चर्म रोगों पे टूट के पड़ती है। बॉडी की सूजन को ख़त्म करती है। पेट के कृमि, एक्चुअल में मेरे मुंह से आज आप संस्कृत की बात सुने, ये एक्चुअल में वहीं पे वर्ड्स हैं ये, तो उसका निचोड़ लेके मैंने, कृमि मीन्स कीड़े, पेट के कीड़ों को ठीक करती है। स्वर भंग मीन्स गला बैठ जाना, स्वर भंग गला बैठ जाना। शरीर के अंदर गांठें बनना, इवन ट्यूमर, उन गांठों को डिजॉल्व करना, ख़त्म करना। उल्टी जैसी महसूस होना हर समय, उल्टी वो गर्भवती के समय पे नहीं, बट कुछ लगता है कि हृदय रोग के लिए रामबाण, जॉइंटिस पीलिया रोग के लिए स्प्लीन, लीवर स्टोन और यूरिनरी इन्फेक्शन, पेशाब का रुक रुक के आना। तो दोस्तों एक अकेली, इसका नाम, एक रसायन है, इसका नाम है हरड़। आपने सबने सुना होगा, आपने कहीं ना कहीं किसी न किसी रूप में, पूजा के रूप में या त्रिफला चूर्ण में, छोटी हरड़, बड़ी हरड़, आंवला, बहेड़ा, जरूर नाम सुना होगा। ये अपने आप में इतनी ज़बरदस्त रसायन है कि इन ग्रंथों के अंदर
इसको चिर यौवन का नाम दिया गया। मीन्स हमेशा के लिए आपको चिर यौवन रहना, मीन्स हमेशा आप स्वस्थ रहें। आपकी एज को रोक देती है हरड़ के सेवन करने से। हरड़ आपने बहुत खाई होगी, तरह तरह से खाई होगी, लेकिन जो इन ग्रंथों में जिस तरह से दिया हुआ है उन के अकॉर्डिंग अगर आप लेते हैं तो चिर यौवन इसका नाम नहीं पड़ता, उन ग्रंथों में चिर यौवन नाम नहीं पड़ता। उस समय के टाइम पे जब धन्वंतरी लिखा गया, भाव प्रकाशन निघंटु लिखे गए होंगे, तो वो कौन से टाइम थे? तो उस समय के ऋषि मुनियों ने, वैद्यों ने बहुत बड़ी शोध की होगी। जैसा कि मैंने आपको पहले एक लौकी के बारे में बताया, वो भी कितने ग्रंथों में था। लौकी आज के टाइम पर भी आप लोगों को पता है बहुत अच्छी है, लेकिन जो जीव को स्वाद ना दे वो आज के टाइम पे सब बेकार है। जो जीव को स्वाद दे वही सब कुछ ठीक है। पिज़्ज़ा, बर्गर, चाउमीन, मोमोज और जाने क्या क्या, ये जीव को स्वाद देती हैं। लेकिन दोस्तों, जो जीव को स्वाद देती है वो शरीर को आराम नहीं देती है, शरीर को बर्बाद करके रख देती है। इसका प्रयोग कैसे करना है? एंटी एजिंग है दोस्तों। ये एंटी एजिंग, जैसे मैं अभी एक सीरीज एक और आंवले के ऊपर, हमारे पृथ्वी पर हरड़, आंवला, गिलोय, लौकी, इनको अमृत बोला गया है, अमृता। तो उसमें से एक एंटी एजिंग ये भी है, एक लौकी भी एंटी एजिंग है, एक आंवला भी एंटी एजिंग है, और शरीर के सारे रोगों को ठीक करने के लिए गिलोय भी है। तो मेरा गिलोय के लिए भी मैं आपको एक बार बनाऊंगा इसके ऊपर वीडियो। चबा चबा कर इसको खाने से, हरड़ को कूट के चबा चबा के, मीन्स आपके मुंह के सलाइवा के साथ में खाने से, ये हमारे पाचन शक्ति को बहुत मजबूत करती है। ये पित्तवर्धक है, ये एकदम अग्नि को बढ़ाती है, मीन्स पेट की जो अग्नि होती है उसको बढ़ाती है। तो खाने को डाइजेस्ट बहुत अच्छे से करती है। इसको पीस को खाने पर, जब हम इसको कूटा और पीस लिया, तो उसके खाने पे ये हमारे कॉन्स्टिपेशन को ख़त्म करती है। मीन्स पहले चबा के खाने के लिए बोला, अब इसको पीस लिया, तो ये कॉन्स्टिपेशन, अगर किसी को कॉन्स्टिपेशन है तो पानी के साथ में इसको लेने से कॉन्स्टिपेशन की शिकायत होती है। दोस्तों, इसको उबाल कर, अगर आपने इसके पाउडर को उबाल कर लिया तो ये लूज मोशन को बंद करती है। देखिए, रूप अलग अलग हैं। वहाँ पे आप लोग चबा के खा रहे थे तो अग्नि प्रज्वलित कर रहा था, मीन्स डाइजेशन, भूख बढ़ा रहा था। फिर आपने इसको पीस के लिया तो ये आपके कॉन्स्टिपेशन को शिकायत ख़त्म कर रहा है। जब आपने उबाल के लिया तो ये लूज मोशन को बंद कर रहा है। इसको भून के लेने पे, भूना, कूट के इसको भूना और उसको भूनने के बाद में पाउडर बनाया, तो ये तीनों दोषों को ख़त्म करती है। वात, पित्त, कफ, तीनों रोगों को ठीक करती है। भोजन के साथ खाने पर, भोजन कर रहे हैं बीच में खा लिया, भोजन के साथ खाने से ये बुद्धि, ताकत और इंद्रियों को प्रसन्न करती है। इंद्रियों को प्रसन्न करने का मतलब कि आपके शरीर में जो 6 धातु होते हैं उन सब पे ये काम करती है। भोजन के अंत में खाने पर, आपने भोजन कर लिया, उसके बाद में जब आप 40 मिनट और 50 मिनट के बाद पानी पिएंगे, जब आप इसका सेवन करते हैं, भोजन के बाद का मतलब कभी ये नहीं कि भोजन के तुरंत बाद, भोजन के बाद का मतलब है 40 से 50 मिनट बाद। ये मेरा नहीं, ये सारा का सारा ग्रंथों में लिखा है कि भोजन के बाद का मतलब ये है कि 40 से 50 मिनट के बाद में पानी पीना चाहिए। उसी समय आप कोई दूसरी चीज़ खा सकते हैं, तब भी ये वात, पित्त, कफ तीनों को नष्ट करती है। एंटी एजिंग का मतलब कि जब आपको वात की शिकायत नहीं, मीन्स आपकी बॉडी में कहीं दर्द नहीं होने देगी। पित्त मीन्स आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को बहुत स्ट्रॉन्ग रखेगी। कफ मीन्स आपको मोटा नहीं होने देगी, आपके बॉडी में पानी नहीं रुकने देगी, स्वेलिंग नहीं होने देगी। तो एक तरीके से ये एंटी एजिंग का आपकी उम्र को वहीं पे थाम दे देगी।
मात्रा कैसे लेनी है। आधा चम्मच पाउडर के फॉर्म में लें और खाना खाने के बाद में लें, सबसे बेस्ट है। भोजन के बीच में भी लें और भी बेस्ट है। आधा चम्मच, आधे चम्मच से शुरुआत करें। उस आधे चम्मच को सोते समय या खाना खाने के 50 मिनट के बाद में, शाम को केवल एक बार अगर आप लेते हैं, उस समय आप थोड़ा सा लीक वार्म वाटर लें। खाना खाने के बाद में 50 मिनट के बाद पानी पीते हैं तो हल्का सा लीक वार्म वाटर हो, आधा चम्मच आपकी हरड़ का पाउडर हो, सबसे बेस्ट। इसको खाने से और भी इसके साथ में मौसम के अनुसार आप कैसे ले सकते हैं इसको। पाउडर आपका बना हुआ है, नमक के साथ में अगर लेते हैं आप इसको तो ये कफ नाशक है, मीन्स आपकी बॉडी की स्वेलिंग्स, पानी भरा हुआ है, मोटापा, उसको कम करता है। शक्कर के साथ में लेते हैं तो पित्त को बढ़ाता है, मीन्स आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को बहुत अच्छा करता है। घी के साथ में अगर इस पाउडर को आप लेते हैं तो वायु रोग मीन्स बात रोगों को ये ठीक करता है। और अगर गुड़ के साथ में लेते हैं तो ये तीनों का, वात पित्त कफ तीनों का नाश करता है। पूरे वर्ष अगर आप इसको लेना चाहते हैं तो वर्षा ऋतु में नमक के साथ में लें, शरद ऋतु में शक्कर के साथ में लें, हेमंत ऋतु में सौंठ के साथ में लें, शिशिर ऋतु में पीपली के साथ में लें, बसंत में शहद के साथ में लें और ग्रीष्म में गुड़ के साथ में लें। दोस्तों, इतनी डीप नॉलेज हमारे ग्रंथों में, और ये सारे के सारे जितने भी मैंने ऋतु बताए, ये आप सबको पता होगा कि वर्षा ऋतु, शरद ऋतु, हेमंत ऋतु किनको बोला जाता है। अगर नहीं तो वीडियो लंबा हो जाएगा, अदरवाइज मैं इनके बारे में बताता, गूगल में डाल सकते हैं कि हेमंत, शिशिर, शरद, ग्रीष्म कौन सी होती हैं। दोस्तों, इन वीडियोस का, इन सब चीज़ों का जो हम बताते हैं उनका आप सदुपयोग करेंगे तो निश्चित सी बात है कि बीमारियां तो नहीं लगेंगी, अगर लग भी गई हैं ना तो ठीक तो निश्चित होके रहेंगी, बट पेशेंस नहीं है। प्लस साथ में क्या है कि वहाँ पे एक नीली पीली लाल हरी गोली मिली, मुंह में डाली, यहाँ कुछ करना पड़ता है। उनके साइड इफ़ेक्ट्स हैं, इनके कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं हैं। कि यहाँ पे आप शुरू करें, मन करे छोड़ दें, फिर शुरू कर लें, लेकिन वहाँ अगर एक बार लाल नीली पीली गोली का संग हो गया तो वो कभी ख़त्म नहीं होगा। वो एक गोली से शुरू होगा, जाने कितनी गोलियों तक जाएगा, लेकिन ख़त्म नहीं हो सकता है। अदरवाइज आज तक किसी भी इंसान को रोग लगा और एलोपैथिक के बाद में गया वो, तो ठीक क्यों नहीं होके आया। बीपी की एक गोली शुरू होती है 2.5 mg से लेके कहाँ तक जाती है आप खुद डिसाइड करें। डायबिटीज़ की एक गोली शुरू होती है, कहाँ तक जाती है, इंसुलिन तक जाती है। कोलेस्ट्रॉल की एक गोली शुरू होती है, कहाँ तक जाती है, साथ में हार्ट के मार 20 तरह के रोग दे जाती है। इन सब गोलियों को खाने के साथ साथ आपको पेंटोन डीएसआर या कोई भी प्रकार का एक आपको खाली पेट का कैप्सूल दिया जाता है। तो क्या ठीक हो जाते हैं? नहीं होते। दोस्तों, हाथ जोड़ के विनती है, अपने आयुर्वेदिक को समझो। मैं फिर कह रहा हूँ, ये टाइम आ चुका है कि अपने आयुर्वेद को समझें। कितने अच्छे अच्छे वीडियो आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए डाले जाते हैं और उसमें आप सब्सक्राइब भी नहीं करते हैं। ठीक है, अपना ऐसा कोई वो नहीं है कि आप सब्सक्राइब करें, लेकिन कम से कम यूज़ तो करें आप। इसको खाना किसको नहीं है, बहुत कमज़ोर प्रवृत्ति का आदमी है उसको नहीं खाना है, जो उपवास ज़्यादा रखता है उसको नहीं खाना है, जिसको हाइपर एसिडिटी की प्रॉब्लम है उसको नहीं खाना है, जो ब्लड डोनेट करता है उसको नहीं खाना है, और प्रेग्नेंट लेडी को नहीं खाना है। बाकी का जो चाहे 12 साल के बाद में इसको शुरू कर सकता है। और कितने दिन के लिए? आप 7 दिन ट्राई करें, 7 दिन में आपको अंतर साफ नज़र आएगा। मेरा हर वीडियो 7 दिन, 15 दिन, 21 दिन, 3 दिन,
अगर जिन लोगों ने किया होगा तो उनको पता होगा कि मेरा हर एक वीडियो बहुत ज़बरदस्त इंफॉर्मेशन के साथ में होता है, क्योंकि हवा में नहीं, गूगल पे बहुत पड़े हुए हैं इस तरह की चीज़ें, लेकिन जो मैं लेके आता हूँ वो यूनिक होते हैं। इसलिए आपका सब्सक्राइब करना, लाइक करना और अदर्स की सेवा करना, शेयर करना उत्तराधिकारी उत्तरादायित्व बनता है। इसलिए प्लीज़ शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अदर्स को भी, अगर कुछ नहीं कर सकते तो शेयर तो कर ही सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग। नई वीडियो के लिए फिर एक नई जानकारी के साथ में एक नए ग्रंथ से। थैंक यू।